और जैसे नवरात्रि हो गई या रामलीला में ये काफ़ी बिकता है बाज़ारों में। तो हमने भी इसके वैसे तो 3-4 पेड़ लगाए थे, लेकिन वो हो नहीं पाए, और फिर भी एक पेड़ ये बच गया, रह गया। और इस बार भी बहुत अच्छे फल आए हुए हैं, बहुत ही बढ़िया फल आए हुए हैं। और ऐसा है हमारा तो कि डेली